ये हम उशू फॉरेस्ट या जो कलाम प्लेन फॉरेस्ट है उसके बिल्कुल आखिरी सिरे पे आ गए हैं। और ये यहाँ पे कलाम प्लेग्राउंड ये जगह कहलाती है। बहुत ही मज़ेदार जो है ये स्पॉट्स हैं कलाम प्लेग्राउंड का। लेकिन उन्होंने झूला बना के भी डाला हुआ है। और आप ये देखिए इस झूले पे एक बंदा इस तरफ एक बंदा इस तरफ बैठ सकता है। आप उसको आप कंपेयर करें इस दरख्त के तने से, ह्यूज दरख्त है माशाल्लाह से। और इतनी खूबसूरत हवा चल रही है, इतनी मज़ेदार दरख्तों से होती हुई। ये आप चेक करें, बॉन फायर का कुदरती, या पता नहीं लोगों ने, लग रहा है तो थोड़े बहुत कट लगाए हैं। ये झूला बांधा हुआ है इन्होंने इससे। कलाम फॉरेस्ट प्लेग्राउंड कहलाती है ये जगह। टी गार्डन होटल एंड रेस्टोरेंट, इन्होंने बड़ा प्यारा सा ट्री हाउस भी बनाया हुआ है। अस्सलाम वालेकुम। यार ये बाथरूम टॉयलेट वगैरह है यहाँ? कहाँ पे है? अच्छा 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 अच्छा। टॉयलेट भी यहाँ जनाब मौजूद है।
कालाम जो सिटी है वहाँ पे भी तेज़ हवा थी, लेकिन अब चूँकि हम एक ओपन एरिया में आ गए हैं तो हवा का जोर और भी ज़्यादा महसूस हो रहा है। ये देखिए ये कालाम बड़ी मज़ेदार सुकून जगह है। नाजरीन ये आप देखें ना, क्यूटी सा डॉगी है ये। मेरे ख्याल में कुत्तों की एज के हिसाब से शायद टॉडलर होगा, या हाँ टॉडलर होगा या अर्ली टीन में से होगा। बड़ा प्यारा सा। हे डॉगी, अबे कुत्ते इधर देखो, इधर देखो, अपनी सफाई में लगे हुए हैं। ये नहीं कि इधर देख लें थोड़ा सा। और ये टेढ़ी टेढ़ी नजरों से क्यों देख रहे हो भाई? हाँ टेढ़ी टेढ़ी नजरों से क्यों देख रहे हो? सीधा सीधा देखो ना। पत्थर नहीं खाते, नहीं, खबरदार, नहीं, पत्थर नहीं खाते। वह देखो तुम्हें देख रहे हो, कान देखो इसको कैसे, इसके मुड़े में दबे हैं। क्या हो रहा है? हैं? क्या कर रहे हो? मजे के हैं। इनके एक भाई भी फिर रहे थे यहाँ पे। वो ज़रा, वो डार्क ब्राउन कलर था ना, ये ज़रा लाइट ब्राउन कलर के हैं। ये इनके दूसरे तीसरे भाई भी आ गए। ये देखें, ये तीनों जो है ना आवारा गर्दियाँ कर रहे हैं इधर, हैं? आवारा गर्दियाँ करती हैं, हैं? अम्मा अब्बा कहाँ हैं तुम लोग के? ये देखें, खेल में लग गए। एक ब्लैकिश ब्राउन है, एक लाइट ब्राउन है, एक वाइट है। इनका देखने का अंदाज आप देखें, ऐसी टेढ़ी टेढ़ी नज़रों से देखते हैं। जी भाई, तो मज़े लगे में नेचर के साथ जो है ना खेलियाँ खेल रहे हैं हम, और क्या कोई मज़ा आ रहा है।
आय हाय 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 हाय। ये आप चेक करें, व्यू चेक करें जरा। ओए होए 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 होए। ये देखें, तो ऐसी मज़ेदार जगह पे हम लेटे हुए हैं जनाब, चारपाई पे, और इंजॉय कर रहे हैं, मज़ा आ रही है। ये भी एक व्यू है, हाय हाय यार, ये भी एक व्यू है यार। उफ, क्या ये व्यू है। और ये मुमकिन इस तरह से हुआ है कि आपका जो भाई है वो इस वक्त चारपाई पे लेटा हुआ है। यार सॉरी, ये केटू का पहाड़ फिर आ गया बीच में, मैं क्या करूं भाई। यार ये एसेट है, इसको लेके साथ चलना पड़ता है भाई। तो आपका भाई जो है वो उशू फॉरेस्ट में, कलाम फॉरेस्ट, इसको उशू फॉरेस्ट भी कहते हैं, कलाम फॉरेस्ट भी कहते हैं। तो इसके आखिर में आता है बिल्कुल एंड पे कलाम फॉरेस्ट प्लेग्राउंड एरिया। वहाँ पे एक दरख्तों के झुंड में, ये देखें, इस दरख्तों के झुंड में आपका भाई जो है वो चारपाई पर विराजमान है। और ये जो आप देख रहे हैं ना, ये वो उशू रोड जा रही है, और उसके उस तरफ भी उशू फॉरेस्ट या कलाम फॉरेस्ट उस तरफ, यानी बीच में से जा रही है। और ये यहाँ पे रेस्टोरेंट, टी गार्डन, टक शॉप जो है, ये आप देख रहे हैं, टक शॉप है, रेस्टोरेंट है इधर। आवाज़ सुन रहे हैं आप? हाय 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 हाय, हाय हाय हाय, ये हवा चल रही है, ये कोई हवा है यार। हवा का प्रेशर आप देखें, ये इतने चौड़े चौड़े मोटे तनों वाले इतने ऊंचे ऊंचे दरख्त जो है ना, ये भी हिल रहे हैं इधर। व्हाट एन एनवायरनमेंट यार, व्हाट एन एनवायरनमेंट। दिल चाह रहा है बस सो जाऊं यहाँ पे। इतनी खूबसूरत साइट्स और साउंड्स हैं कि बस क्या कहें यार। भाई मैं तो नहीं जा रहा यहाँ से भाई, अब मैं तो इधर ही जो है ना अपना 80 गज का प्लॉट ले रहा हूँ, और 80 गज का प्लॉट लेके ना उस पर आलीशान किस्म का महल बनाऊँगा, बड़ा सा। उसके अंदर वरांडा होगा, बैकयार्ड होगा, फ्रंट यार्ड होगा, और चारों तरफ चौड़ी चौड़ी गलियाँ और ग्रीन बेल्ट्स होंगी।